स्वागत है दोस्तों आपका एक और नए ब्लॉग में। और आज का ब्लॉग आप लोग जो है थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि आज जो है हम जो है गाड़ी लेने जाने वाले हैं नई। हमारे पास पुरानी गाड़ी जो थी वो थी i20 जो हमने बेच दी है और अब हम लेने वाले हैं एक 7 सीटर का। फिलहाल हम लोग घर से निकल चुके हैं, गाड़ी की बुकिंग और सब कुछ फॉर्मेलिटी हो चुकी है कंप्लीट। दोस्तों अभी हम जो है किया के शोरूम आ चुके हैं और गाड़ी ऑलमोस्ट तैयार है, बस डिलीवरी लेने वाले हैं थोड़ी सी देर में। थोड़ी बहुत फॉर्मेलिटी जो है लोन की और जो डाउन पेमेंट करनी है वो प्रोसेस करने के बाद जो है गाड़ी बस लेने वाले हैं अभी थोड़ी सी देर में डिलीवरी। गाइस गाड़ी डिलीवरी ले चुके हैं और ऐसी कुछ चाबी मिली है इसके साथ, दोनों सेंटर लॉकिंग की है और गाड़ी कुछ ऐसी